दादी के पास एक खरगोश था जिसे वो गाजर खिलाती और दुलार करती थी। एक दिन दादी ने खरगोश को बैडमिंटन खेलना सिखाया। खरगोश कुछ ही दिनों में खिलाड़ी बन गया। दादी ने मैच लगाना शुरू किया और एंट्री फीस लेने लगी। लोग खूब आए, पैसे मिले और दादी अखबारों में छप गई। फिर दादी ने खरगोश स्पोर्ट्स क्लब खोल दिया। लेकिन एक दिन मैच में रैकेट टूटकर खरगोश पर गिर गया। खरगोश घायल हो गया। दादी बचाने दौड़ी और हार्ट अटैक से गिर गई। दादी की मौत हो गई और खरगोश वहीं बैठा रोता रहा। अब खरगोश हर मैच से पहले गेट के पास रोता है क्योंकि किसी ने वीडियो को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब नहीं किया।